Now next important method index of methods. Index of method भी again provide क्या करता है, simply search operation or string search operation. Suppose that अगर किसी particular sub string का आपको indexed position find out करना है, मीसे particular string given string के अंदर या current string के अंदर किस position में available है. अगर searching place का आपको index find out करना है, तो use क्या करेंगे इस case में, index of methods. Index of methods के totally इस case में two version explain कर रहा हूँ. First one string argument, second one string comma integer argument. Total methods कितने मैं show कर रहा हूँ इस case में, two methods. First case में argument type क्या string only, second case में string comma index. String s means searching string, जिसे string या sub string को आप search करना चाहते हो. Index means positions, जस्ट मैं 1 by 1 दोनों केस डिस्कस कर रहा हूं, प्लस इस पर्टिकुलर एग्जांपल को एक्सप्लेन करने के लिए सिंपली मैंने स्ट्रिंग यूज किया ओरेकल कॉर्पोरेशन, प्लस आपका टाइम सेव करने के लिए मैंने सिंपली इसके इंडेक्स पोजीशन ऑलरेडी राइट डाउन कर रखी है. मींस इस केस में वैलिड इंडेक्स्ड किया है फ्रॉम 0 टू 17. फर्स्ट वन सर्च, इन दैट केस जैसे आप इस मेथड को कॉल करो, सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं सिंपली वन आर्गुमेंट मेथड s dot index of then searching string something or like that. इस केस में or या given sub string search होगा into current string s. means or किस place किस string के अंदर search हो रहा, inside current string s. means current string कौन होगा, जैसे particular object के through आप index of method को call कर रहे हैं. Then plus by default case में searching किसी index से start हो रहा है from zero index onwards. Then zero index से search क्या हुआ, or. Or इस case में founder means total possible case क्या हुआ, या तो or existing string हो या फिर non existing. अगर given string existing या found होता है, then इस case में return क्या करेगा, searching place का index है, जिस place पर available उस place का index और beginning place का index. Clear. Suppose that अगर आप कोई भी ऐसा string pass कर रहे हो जो string non-existing, like मैंने supply किया ABC, currently S के अंदर ABC कैसा non-existing string, अगर non-existing string है, then इस case में written क्या होगा, simply minus one. Clear? अगर search found हो रहा, successfully search हो रहा, then इस case में written क्या होगा, index of searching place, otherwise written क्या होगा, minus one. Same as दूसरा version क्या है इसका, integer argument, again S dot index of or comma then second argument क्या बोलते supply करने सम indexed value. अगर मैं इस place पर index value pass करता हूँ 0, then इस case में or किस index से search होना start होगा from 0 index onwards. But suppose that आपका interest क्या, आप 0 index से searching start ना करेंगे, अगर मुझे 5th index या किसी other index से start करना है, then इस case में specified या कोई भी index value pass करना possible. अगर मैंने supply किया इस case में 5, then इस case में same string किस index से search होना start होगा, 0 के case में searching कहाँ से start हो रहा है, from 0 onwards. Same way, one argument के case में by default searching कहाँ से start हो रहा, from 0 index onwards. अगर आपने 5 pass किया, then searching किस place से start होगा, from 5th index onwards. Suppose that अगर आप इस case में index value pass कर रहे हो some negative number like minus 1, minus 2, minus 3, any negative number. अगर आप इस particular case में कोई भी negative number pass करते हो, then negative numbers के cases में भी default case में भी again searching किस place से start होगा, from 0 index onwards. देखा जाए तो negative index कैसा है, invalid. लेकिन negative के cases में implicitly method searching किस place से start करा, from 0 index onwards. One more last case क्या, इस case में अगर आप कोई भी invalid index apply कर रहे हैं, for example इस case में index value pass किया जाए 25, देखा जाए तो इस case में maximum index value क्या 17, अगर मैंने supply किया 25, means अगर आप कोई भी invalid index apply करोगे, invalid index के case में invalid means greater than length of the string, मैं negative number की बात नहीं कर रहा, positive numbers, अगर length से बड़ा आपने कोई भी index apply किया, then इस case में always क्या written होगा, minus 1, क्योंकि इस index पर कोई भी searching string found होना possible ही नहीं. Negative के case में, searching कहां से start हो रहा, from 0 index onwards. अगर आप index value length से बड़ा pass कर रहे हैं, then इस case में written क्या होगा, always minus 1. This is the behavior of index of methods. Search करते हैं इस case में 1 by 1. First case, फर्स्ट केस में सिंपली मैंने कॉल क्या किया इस केस में, इंडेक्स ऑफ मेथड, और इसे इंडेक्स ऑफ मेथड के थ्रू सर्च क्या कर रहा है, स्ट्रिंग और सब स्ट्रिंग ओआर. ओआर इस केस में सर्च किसके अंदर होगा, इनसाइड करंट स्ट्रिंग एस, और एस के अंदर अवेलेबल कैरेक्टर्स क्या हैं, ओरेकल कॉर्पोरेशंस लाइक अ गिवन माइनस, देन ओरेकल कॉर्पोरेशन के अंदर ओआर किस प्लेस से स्टार्ट होगा, बाय डिफॉल्ट फ्रॉम बिगिनिंग प्लेस ऑनवर्ड्स और जीरो इंडेक्स ऑनवर्ड्स. जीरो इंडेक्स ऑनवर्ड्स ऑलरेडी ओआर अवेलेबल है. देन ओआर के केस में, इस केस में बमीस ओआर का बिगिनिंग प्लेस क्या है,
जीरो, मीन्स इसके जस्ट बाद अगेन ओ आर मल्टीपल टाइम्स फाउंड हो रहा है, लेकिन फिर भी रिटर्न क्या करेगा, इंडेक्स्ड पोजीशन ऑफ फर्स्ट ऑकरेंस, फर्स्ट ऑकरेंस में ओ आर किस इंडेक्स में फाउंड हो रहा है, जीरो इंडेक्स, इमीडिएटली इस केस में रिटर्न क्या होगा, जीरो। फाइनल इस प्लेस पर रिजल्ट भी क्या डिस्प्ले हो जाएगा, जीरो। सेकेंड केस, सेकेंड केस मैंने इंडेक्स वैल्यू पास किया है वन, डिफॉल्ट केस में सर्चिंग कहाँ से स्टार्ट हुआ था, फ्रॉम जीरो इंडेक्स ऑन वर्ड्स, लेकिन इस केस में ओ आर किस इंडेक्स से स्टार्ट होगा, फ्रॉम वन इंडेक्स, मीन्स दैट प्लेस, वन इंडेक्स ऑन वर्ड्स, मीन्स वन इंडेक्स पर ओ आर फाउंड नहीं हो रहा, मतलब ये नहीं कि सर्च करना स्टॉप कर, मीन्स वन इंडेक्स से क्या बिगिनिंग प्लेस, इसके जस्ट और नेक्स्ट कमिंग सभी कैरेक्टर्स के अंदर सर्च हुआ, तो मीन्स जीरो वन इंडेक्स ऑन वर्ड्स ओ आर का फर्स्ट ऑकरेंस किस प्लेस पर फाउंड हो रहा है, एट्थ प्लेस, क्लियर, ओ एंड आर, देन इस केस में मीन्स वन इंडेक्स के जस्ट और फर्स्ट ऑकरेंस क्या है, एट, देन इस केस में रिटर्न क्या हुआ, सिंपली एट, डिस्प्ले क्या हो जाएगा, मैसेज एज एट। नेक्स्ट वन अगेन, अगेन मैंने सप्लाई किया फाइव, फाइव के केस में सर्चिंग किस प्लेस से स्टार्ट होगा, फ्रॉम फिफ्थ इंडेक्स ऑन वर्ड्स, और फिफ्थ इंडेक्स ऑन वर्ड्स फर्स्ट ऑकरेंस क्या हुआ का, अगेन एट, नेक्स्ट टाइम अगेन क्या प्रिंट हुआ इस केस में, एट, लेकिन नेक्स्ट टाइम मैंने सप्लाई क्या किया, नाइन, नाइन के केस में सर्चिंग किस प्लेस से स्टार्ट होगा, फ्रॉम नाइन इंडेक्स ऑन वर्ड्स, नाइन इंडेक्स ऑन वर्ड्स अगेन ओ आर किस इंडेक्स में फाउंड हो रहा है, इलेवन, ओ एंड आर, नेक्स्ट टाइम अगेन रिटर्न क्या हुआ इस केस में, इलेवन। नेक्स्ट वन मैंने सप्लाई क्या किया इस केस में, नेगेटिव नंबर, जस्ट मैंने अभी एक्सप्लेन किया था, अगर आप इंडेक्स वाली नेगेटिव पास करो तो इस केस में ना ही कंपाइल टाइम एरर रेज होगा, ना ही रन टाइम एरर, सिंपली इस केस में सर्चिंग किस प्लेस से स्टार्ट होगा, फ्रॉम जीरो इंडेक्स ऑन वर्ड्स, और जीरो मीन्स ए पर्टिकुलर केस सिमिलर केस की, इट इज सिमिलर टू बिगिनिंग केस, मीन्स इस केस में अगेन जीरो इंडेक्स से सर्च होना स्टार्ट होगा, जीरो इंडेक्स में वो आर ऑलरेडी फाउंड हो रहा है, इस केस में रिटर्न क्या हुआ, अगेन जीरो। नेक्स्ट केस, सप्लाई क्या किया, सर्चिंग स्ट्रिंग है जावा, जावा इस केस में थ्रू आउट दिस स्ट्रिंग एस कहीं भी फाउंड हो रहा है क्या, नहीं, अगर फाउंड नहीं रहा था इस केस में रिटर्न क्या हुआ, सिंपली माइनस वन, अगर सर्चिंग फेल हो रहा था इस केस में रिटर्न क्या हुआ, माइनस वन। नेक्स्ट वन मैंने सप्लाई किया है इंडेक्स वैल्यू है 20, 20 इसके केस में अगर देखा है तो इंडेक्स कैसा है, इनवैलिड, अगर आप लेंथ से बड़ा इंडेक्स सप्लाई करोगे देन और लेंथ के इक्वल भी अगर आपने इंडेक्स वैल्यू पास किया इस केस में ऑलवेज क्या आएगा, ऑल्सो माइनस वन, क्यों, इस केस में सर्चिंग फेल हो रहा है, क्लियर, दिस इज द बिहेवियर ऑफ इंडेक्स ऑफ मेथड।